Hi friends, warm welcome again. Our bookkeeping and accountancy is 8th lecture. So good afternoon one and all. Have you watched last video? Yes? Okay, good. In this lecture, again I give the HSE board question paper. Papers problem. This is about the 8th lecture. That means the in these 8 chapters, 8th lecture means the last lecture. Myself, Mrs. Sheetal Kaviraj-Jadhav, teacher of BYK College. So again I request you, all of you watch each and every video. Okay, good. So if any doubt, then after you call me up. I explain you okay. So here it is given the HSE board paper, March 2016-17's paper in our company accounts problem. This is the company's name. When you solve the problem, first read carefully. Here it is given the equity shares. Mogen Chemical Company Limited issued 60,000 equity shares. So remember student, in the problem, if you are given a shares name, so that means types of shares already I told you, either preference shares or equity shares, but mostly given the equity shares. But if you are not given the equity name, so you write down the shares account, shares capital. But if you are given an equity word, equity shares, you write down the specific that words in the journal entry. Equity share capital account equity, yes on this. Okay. So equity, ye aana hi chahiye. It's a compulsory. So see here again the how many shares issued? 60,000. And kitna received hua hai application? Received application for 65. तो यानी कि यहाँ पर क्या हुआ है देखो 60,000 issue करना था कितना हुआ है application how many received 65 so that means ये this over subscription हुआ है तो अपने को क्या करना पड़ेगा 5,000 refund करना पड़ेगा so first you see the question Mogen Chemical Company Limited issued 60,000 equity shares of rupees 17 each. So that means these 17 rupees distributed application money allotment first and second call. Okay, each and every shares ka jo bhi amount hai directly company not received. One by one application money, then allotment, first call and second call. Okay. So here it is given the 5, 5, 10, 4 and 3 means 17 rupees ko distribution kiya hai. 5 rupees application, 5 rupees allotment, first call 4. And second call money is the rupees 3. Okay. But company received application 65,000. But 5,000 shares were rejected. And money refunded. Okay. In case when you read the problem. So see. Here each and every adjustment. Jo bhi diya hai. Read carefully. Sabse pehle aapko shares dekhna hai. Kitna issue kiya. Kitna received kiya hai application. उसमें कितने रुपीस का फेस वैल्यू ऑफ शेयर्स है एक शेयर्स का जो प्राइस है वो पहले देखने का उसके बाद अगर मोर देन है तो समझ लेने का ये प्रीमियम अमाउंट है ओके प्रीमियम का प्रॉब्लम है देन आफ्टर ऑल द शेयर होल्डर्स पेड अप टू सेकंड कॉल बट एक्सेप्ट वन शेयर होल्डर ये एक्सेप्ट वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है आप अगर जो पढ़ेंगे तो उसमें ये शब्द आना ही है दिमाग में सिर्फ डायरेक्टली नहीं पढ़ना है एक्सेप्ट मीन्स इसको छोड़ के वन शेयर होल्डर छोड़ के सभी ने क्या किया है सेकेंड कॉल का अमाउंट पेड किया है बट वन शेयर होल्डर दैट मीन्स मिस्टर भूपेंद्र द अलाउटी ऑफ 100 शेयर्स यानी कि मिस्टर भूपेंद्र को कितना शेयर्स अलाउट हुआ था 100 शेयर्स हु डिड नॉट पे द अमाउंट ऑफ द सेकेंड कॉल आई बात समझ में मिस्टर भूपेंद्र ने क्या किया है सेकेंड कॉल का अमाउंट पे किया ही नहीं है समझ में आया कितने 100 शेयर्स के बारे में
लास्ट कॉल मीन्स सेकेंड कॉल मीन्स रुपीज 3, उसके हिसाब से अपने को जर्नल एंट्री बनाना पड़ेगा लास्ट वन। तो आप बताओ मुझे ये प्रॉब्लम कौन से इसका है, शेयर फॉरफिटेड का है क्या? नहीं, ये कौन सा है, कॉल सीनारियस का एंट्री आएगा यहाँ पर। अभी देखो लास्ट बोर्ड एग्जाम पेपर में मैंने फॉरफिटेड के बारे में बताया था, यहाँ पर क्या हुआ है, मिस्टर भूपेंद्र नॉट पे द अमाउंट, अमाउंट पे नहीं किया है, बट हिज शेयर हैज बीन अलाउड फॉरफिटेड। नो, अगर फॉरफिटेड वर्ड आता है तो लास्ट के जैसा एंट्री होता। यहाँ पर अभी क्या चेंजेस है, कैसा एंट्री होगा, सी हियर वन बाय वन सेम जर्नल एंट्रीज। फर्स्ट यू राइट डाउन द इन द बुक्स ऑफ, हियर इट इज गिवन द दैट कंपनीज नेम, मॉडर्न केमिकल कंपनी लिमिटेड। Then date column, particulars, LF column, debit amount rupees, credit amount rupees. These all is the important. Okay? Remember. यानी कि entry start करने के direct नहीं करना, ये important ही है. It's a compulsory. When we check the problem, board paper problem, so in that time we check the, for example, in this column date, particulars, then LF, debit amount, credit amount, check this one also, company's name. आई बात समझ में, ये इसको टिक टिक किया जाता है। जो पेपर टॉपर है तो इसके तो ईच एंड एवरी पॉइंट चेक किया जाता है, इसलिए ये याद ही रखना है, इट इज अ कंपल्सरी। अगेन फर्स्ट एंट्री सेम हियर, वी हैव रिसीव्ड द अमाउंट, सो दैट मीन्स बैंक अकाउंट डेबिट 3,25,000। अब ये 3,25,000 कैसे आया है, 3,25,000 65,000 जो शेयर्स है, शेयर एप्लीकेशन रिसीव्ड किया है 60, उनको शेयर्स क्या करना था, इश्यू करना है, बट कितने एप्लीकेशन आए, मोर देन आए हैं, सो इसलिए 65,000 इंटू 5, सो दैट मीन्स 3,25,000 मनी रिसीव्ड किया है। बट एक्चुअली शेयर कैपिटल में कितना जाना चाहिए था, 3 लाख, सो दैट मीन्स 25,000 जो 5,000 शेयर्स मोर देन आए थे इन टू 5, सो दैट मीन्स कितना हुआ, 25,000 अमाउंट हैज बीन रिफंडेड, दिस इज द एक्सेस अमाउंट, सो दैट्स व्हाई कंपनी रिफंड दैट अमाउंट। ये 25,000 कैसे आया पता चला, क्या करना है, जितना शेयर इशू करना था उससे क्या करना है, कितने एप्लीकेशन आया है, मोर देन है कि लेस देन है, अगर मोर देन है तो क्या करना पड़ता है, रिफंड करना पड़ता है। ओके, सो कितने मोर देन आए हैं, 5,000, 5,000 इंटू एप्लीकेशन मनी अमाउंट इज 5 रुपीज, सो कितना हुआ, 25,000। यस, समझ में आया। सो फर्स्ट एंट्री इज द बैंक अकाउंट डेबिट to equity share application account, being application money received on 65,000 shares into 5, means 3,25,000 debit and credit column. This application money 3,25,000, share capital kitna transfer hua, 3 lakh. So equity share capital account write down in the credit column 3 lakh and to bank, because credit what goes out, yaha par received hua tha, yaha par 25,000 gaya hai. क्योंकि क्या किया, जो एक्सेस अमाउंट आई थी, जो जो जिनको शेयर्स रिफंड यानी कि अलाउड हुआ है उनको, अदर देन जिनको शेयर्स नहीं रिसीव हुआ है उनको नहीं देना है, मोर देन जो 5,000 शेयर्स है उनको रिफंड किया है। सो अभी 25,000 अपने गया है कि नहीं, बराबर कि नहीं, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, सो दैट्स व्हाई यू आर गिवन इन द क्रेडिट साइड टू बैंक अकाउंट 25,000। आई बात समझ में, डेबिट मीन्स डेबिट व्हाट कम्स इन, अपने बैंक में इतना पैसा जमा हुआ है इसलिए हम डेबिट करते हैं, क्रेडिट क्यों किया, क्योंकि क्रेडिट व्हाट गोज आउट, अभी पैसा लोगों के पास फिर से गया है इसलिए उसको क्रेडिट किया है। ओके, समझ में आया ये दोनों एंट्री। नेक्स्ट एंट्री इज द अलॉटमेंट एंट्री, इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट 3 लाख टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट 3 लाख। अभी 60,000 इंटू 5, अलॉटमेंट मनी कितना दिया है, 5 रुपीज, 60,000 इंटू 5 मीन्स 3 लाख। ओके, एंड दिस
अमाउंट रिसीव्ड सो बैंक अकाउंट डेबिट 3 लाख इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट 3 लाख राइट डाउन इन द क्रेडिट कॉलम नरेशन इज कंपलसरी बीइंग शेयर अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड आई बात समझ में अभी बहुत सारे मेरे ख्याल से अभी बहुत प्रैक्टिस हुआ है आप भी अगेन एंड अगेन यू राइट डाउन द जर्नल एंट्री तो आप इजिली यू कैन राइट द ईच एंड एवरी जर्नल एंट्री कोई भी क्वेश्चन आए आपको फॉर फ्यूचर आए कॉल्स इन एरियस आए कॉल्स इन एडवांस आया ओवर सब्सक्रिप्शन अंडर सब्सक्रिप्शन तो आप इजिली अभी कर सकते हैं यस समझ में आया ना ओके सो दो एंट्री पहले एप्लीकेशन दो अलॉटमेंट नेक्स्ट एंट्री इज द फिफ्थ एंट्री इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल 2,40,000 इक्विटी शेयर कैपिटल 2,40,000 क्रेडिट कॉलम सो हियर इट इज द फिफ्थ एंट्री मीन्स किसका है फर्स्ट कॉल का अमाउंट कितना दिया है 4 रुपीज सो 60,000 इंटू 4 क्योंकि अभी अपने को जितना इश्यू करना है शेयर्स उसके हिसाब से ही अमाउंट को इधर कैलकुलेशन करना पड़ेगा अभी 65,000 आएगा क्या नहीं ओनली 60,000 जो अपने को क्या करना है शेयर्स क्या करना है जितना इश्यू करना है सो 60,000 इंटू 4 2,40,000 सो इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट जो भी 2,40,000 जो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट राइट डाउन इन द क्रेडिट कॉलम 2,40,000 नरेशन बीइंग शेयर फर्स्ट कॉल अमाउंट ड्यू ऑन 60,000 शेयर्स एट रुपीज 4 समझ में आया फर्स्ट कॉल का और वही अमाउंट क्या हुआ है अभी रिसीव्ड हुआ है सो बैंक अकाउंट को क्या जाएगा डेबिट जाएगा 2,40,000 टू इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल 2,40,000 राइट डाउन इन द क्रेडिट कॉलम नरेशन बीइंग फर्स्ट कॉल अमाउंट रिसीव्ड पहले अमाउंट ड्यू रहता है देन आफ्टर वी हैव रिसीव्ड ये दोनों हो गए एंट्री फर्स्ट कॉल का अभी जो नेक्स्ट एंट्री है वो इंपॉर्टेंट है देखो इक्विटी शेयर सेकेंड कॉल अकाउंट डेबिट अभी 60,000 इंटू 3 अभी कितना है सेकेंड कॉल का अमाउंट रुपीज 3 मीन 60,000 इंटू 3 कितना हुआ 1,80,000 तो सेकेंड कॉल का अमाउंट जो है अभी देखो उसमें क्या हुआ है यहाँ पर ये एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट है मिस्टर भूपेंद्र द अलाउटी ऑफ 100 शेयर्स हु डिड नॉट पे द अमाउंट ऑफ सेकेंड कॉल तो यानी कि अपने को 60,000 जितने भी शेयर्स थे तो कितना हुआ 1,80,000 होना चाहिए था बराबर कि नहीं लेकिन अभी क्या हुआ है कितना अमाउंट रिसीव्ड हुआ है उसमें से 300 रुपीस लेस हो जाएगा 300 मीन्स कितना 100 शेयर्स इंटू 3 मीन्स सेकेंड कॉल का जो अमाउंट है 100 इंटू 3 मीन्स 300 माइनस करके कितना हुआ अमाउंट अभी बैंक में जमा हुआ है 1,79,700 ओके तो अभी जो रिमेनिंग अमाउंट है वो किसको ट्रांसफर हो जाएगा कॉल्स इन एरियस सी हियर शेयर्स का अमाउंट जितना भी था यानी कि 100 शेयर्स अलाउड किया था मिस्टर भूपेंद्र को बराबर है लेकिन उसने कौन सा अमाउंट नहीं पे किया है लास्ट वन सो दैट मीन्स ही डिड नॉट पे द अमाउंट ऑफ सेकेंड कॉल सो 100 इंटू 3 मीन्स 300 रुपीज क्या है कॉल्स इन एरियस सो इक्विटी शेयर कॉल्स इन एरियस अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर सेकेंड कॉल क्रेडिट साइड 300 बीइंग अनपेड अमाउंट ऑफ सेकेंड कॉल रिकॉर्डेड आई बात समझ में तो यहाँ पर अगर शेयर्स फॉरफीचर होता है तो कैसे एंट्री आती है लास्ट महीने बोर्ड के पेपर में यानी कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था इसमें क्या चेंजेस है कि इन्होंने सिर्फ पे नहीं किया है ये कंपनी ने शेयर्स फॉरफिटेड नहीं किए थे सिर्फ पे नहीं किए थे आज नहीं तो कल वो कर नहीं वाला है इसलिए किसमें ट्रांसफर करते हैं कॉल्स इन एरियस को यस ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड ईच एंड एवरी एडजस्टमेंट ईच एंड एवरी जर्नल एंट्री
Okay, good. Again, you solve this problem. Then after, if you doubt, any doubt, you call me, yeah, tell me in our class. So, thank you so much. You watch each and every video. And take care. And all of you, all the best. This is my last lecture. So, okay, good. Take care, all of you. All the best.